गाइस मैं इतने मेहनत से हर रोज़ वीडियो बनाता हूँ, लेकिन अगर मेरी जगह पे ये वीडियो आपका होता और ये वीडियो को मैं देख रहा होता तो मैं ये सोचता भाई कि अगर वो बंदा बोल रहा है कि भाई मुझे सपोर्ट करो, तो मैं ये सोचता कि अगर मेरा एक सपोर्ट, एक लाइक, एक सब्सक्राइब की वजह से उसका अगर उसका कुछ भला हो रहा है ना, तो मैं ज़रूर करता। बाकी आप सोच लो आपको क्या लग रहा है भाई। ऐसे तो मेहनत तो बहुत कर रहा हूँ, लेकिन कोई सोचता नहीं है ना भाई।